पैरोस आवाज कर रहे हैं। तो ये लाइट वहीं पर पड़ा हुआ ट्यूबलाइट जो मैं छोड़ा था, टूट गया था मेरे हाथ से। जब हमारा तोतू होता था तो पैरट्स अंदर ही बैठ कर रहे थे। अब देखिए बाहर बैठे हुए दोनों भी आकर देखिए आवाज कर रहे हैं। सब लोग रहमतुल्लाह व बरकातहू। दोस्तों कैसे आप सब लोग? ठीक है। तबीयत सुबह का टाइम, सुबह का टाइम तो है। ऊपर चलते हैं। हाय हाय सन्नी यहाँ बनाया हुआ है क्या होगा क्या पूरे टेरेस पर कपड़े ही कपड़े सूख रहे हैं। कपड़े ही कपड़े सूख रहे हैं। कपड़े पर सुबह हाँ देखिए पैरोस आवाज कर रहे हैं। आवाज सुनाई दी आपको पैरोस की? वाह ये आवाज अच्छा रहता है सुबह के टाइम, शाम के टाइम पैरोस आवाज करते रहते हैं। तो ये लाइट वहीं पर पड़ा हुआ ट्यूबलाइट जो मैं छोड़ा था, टूट गया था मेरे हाथ से। और ये नहीं मालूम कि कौन रखकर चलेगा। और हमारे पैरेट्स यहाँ पर वहाँ पर है। ये सबसे पहले आपको प्लांट्स दिखा देता हूँ। प्लांट्स को पानी दे दिए शायद। ये रहे हमारे प्लांट, कितने बड़े हो रहे हैं। देखो ये भी बड़े हो रहे हैं। इसके अंदर क्या है? वो ये भी थोड़े से बड़े हो रहे हैं। थोड़ा टाइम लगेगा शायद इन लोगों को बड़े होने में। चलो अब चलते हैं पैरट्स के पास। आगे के पास ये रहे हमारे पैरट्स बैठा हुआ है। एक तो अंदर बैठा है। वैसे हल्की जाकर ठहरता उसके पास डर गया तो ना अंदर भाग जाएगा। मजे से बाहर बैठा हुआ कहीं को डिस्टर्ब इसको डर रहा है। मैं चल रहा तो साइड पर हो जाता हूँ। जब हमारा तोतू होता था तो पैरट्स अंदर ही बैठ कर रहे थे। अब देखिए बाहर बैठे हुए दोनों भी आकर देखिए आवाज कर रहे हैं। इन लोगों का डर थोड़ा कम हुआ है। अभी भी देखिए बैठे हुए। मैं थोड़ा सा करीब जाऊंगा तो अंदर चले जाएंगे, लेकिन मैं इन लोगों को नहीं जाऊंगा करीब। उनको बाहर ही बैठ कर रहने देता हूँ। सुबह 10 पैरों की आवाज आ रहे थे। अब 20 पैरों का आवाज नहीं आ रहा है। हमारे पैरट्स का आवाज आ रहा है। गर्मियों का सीजन, गर्मियाँ बहुत जल्द आने वाली है।
ये देखिए सन की रोशनी पहले यहाँ पर होगी, जब यहाँ पर आ गई है और सन ऊपर से सीधा नजर आ रहा है। अगर मैं सन के पास आ जाऊँ ना, हो जाता है सबका गर्मियों से। गर्मी गर्मी के टाइम यहाँ सिर्फ वहाँ पर नहीं, यहाँ पर भी होती है, यहाँ पर भी आती है और वहाँ पर भी आती है। गर्मी के टाइम इधर यहाँ पर आ जाता है। तो इस ब्लॉग को यहीं पर एंड कर देते हैं। तो इधर दोस्तों आज का ब्लॉग पसंद है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलेंगे कल नेक्स्ट ब्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम।